नमस्कार, स्वागत पोल्ट्री फार्म के एक और नए ब्लॉग में। उम्मीद करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। तो आज एक और नई जानकारी के साथ आप लोगों के बीच मौजूद हूँ। तो चलिए आपको दिखाता हूँ फार्म के अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं क्या नई जानकारी आज का। तो सबसे पहले फार्म के अंदर आ गए और देख सकते हैं आप, ये पूरा लगभग 14 से 15 हजार बर्ड का फार्म है। और आपको दिखाते हैं नीचे आइए, ये तो इनका हो गया दाना खाने का सिस्टम और ये हो गया इनका पानी पीने का। ये देखिए, इसमें ये देखो पानी पी रहे हैं। ये देखो ऊपर भी दिखा दो, ये पूरा इनका पानी का सिस्टम हो गया दूर तक। और ये नीचे इनका फीड का होगा, फीड खाने का। और आपको दिखा भी देखिए किस तरह से दाना और पानी खाते हुए नजर आ रही होगी आपको। ये देखिए, तो ऐसी जानकारी भरी वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक, कमेंट और फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगले